Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Friends, today we'll be talking about the two slokas of chapter 14 of Srimad Bhagavad Gita. Slok number 24 and 25. So friends, as usual, I'll firstly read the two slokas and try to explain the hidden meaning or the significance of the slokas in English, and then eventually Honorable Sharmaji will be explaining more deeply about these two sutras, two slokas in Hindi. So let me start by reading the slokas. Slok 24 and 25. Jo dhir manushya dukh sukh mein sam apne swaroop mein sthit rehta hai, jo mitti ke dhele, patthar aur sone mein sam rehta hai, जो प्रिय अप्रिय में सम रहता है, जो अपनी निंदा स्तुति में सम रहता है, जो मान अपमान में सम रहता है, जो मित्र शत्रु के पक्ष में सम रहता है, और जो संपूर्ण कर्मों के आरंभ का त्यागी है, वह मनुष्य गुणातीत कहा जाता है। फ्रेंड्स, इन दिस टू श्लोकास लॉर्ड कृष्णा इज टॉकिंग अबाउट अ पर्सन हु इज कॉल्ड गुणातीत, who is called beyond all attributes of the Prakriti. What are the characteristics of that person, of that Jivatma, who can be called Gunatit, who can be called attributeless? And what is attributeless? What is which has no quality of nature, no quality? There are three basic qualities of the whole Prakriti. Sat, Raj and Tam, these three attributes are of Prakriti. All the other attributes of Prakriti, innumerable attributes of the Prakriti, they all belong to these three fundamental qualities of Prakriti. Or you can say the Prakriti is Gunamai, means the Prakriti is composed of these three attributes, Sat, Raj and Tam. Lord Krishna is saying the person who has the characteristics which Lord Krishna has just explained in the slokas, that person is called Gunatit, attributeless. Friends, according to yogic science, the pure consciousness, the energy of attention, this is the only thing which is attributeless, which has no quality, no attribute of the Prakriti at all. It does not touch the Prakriti, or Prakriti does not touch it. So when Lord Krishna says that person is like Gunatit, beyond all the attributes of Prakriti, he is actually referring to the pure energy of consciousness. Now, what are the characteristics of that person who is attributeless? Lord Krishna says, the person who remains some. Some means who does not interfere with whatever happens around him. Whatever be the situation in his life, whatever situation, whether he feels happiness, whether he feels pain in life, in all the dukkh and sukh, he remains or he maintains equanimity, so to speak. He acts, he does not react. Action is always equanimous. So that person always remains some, or he always maintains equanimity, whether
someone praises him, someone flatters him, someone criticizes him, nothing matters to him or to her. Lord Krishna says that kind of person which maintains equanimity in all the situations of life, whether situations are positive or negative. Because that person is always established in his swarup. Lord Krishna says, the person who is equanimous, who maintains the equanimity in every situation, it means he is established in his true nature. Swabhav, Lord Krishna says, Swabhav. And Swabhav is, it remains intact always. It is not reactive. It is active. Active means without motive. Active means not on the basis of his memory or sanskara. That is pure action. So that kind of person is called Gunatit, or beyond attributes of Prakriti. Now there is one more thing in this shloka, which is Lord Krishna says, which you can say, who has relinquished the beginning of all the karmas, the whole karmas. Now, how does karma begin? How does any karma starts? The fundamental basis of any karma is ahankar. This is the fundamental basis of karma. From this ahankar, everything starts. If there is no ahankar, no action takes place. As far as jiva is concerned, jivatma is concerned. Jivatma means ahankar. Ahankar is the fundamental thing for the jivatma. Lord Krishna says, if he can relinquish this ahankar, which is the basis of all the karmas, all the action reactions, then he is called Gunati. He is called beyond attributes of Prakriti. Means he gets established in his swabhav, or he is established in his swabhav, which is beyond the Prakriti. Prakriti is in this swabhav, but swabhav is always beyond it. Swabhav never touches the Prakriti. It does not know anything about Prakriti. Nor Prakriti can touch the swabhav, the pure consciousness. So if we maintain the equanimity, if we remain sum in all our action reactions of our life, whatever is the situation, whether a happy situation is there, whether a bad situation is there, whether you are having a tough time or a pleasant time, if you maintain equanimity in your life, it indicates that you are established in your mool swabhav, as Lord Krishna is saying. And that person is called Gunatit. Now friends, let us understand these two shlokas from Honorable Sharma ji, who will be explaining these two shlokas from his experience and from yogic science point of view. Over to Sharma ji. जी, इसमें ऐसा है कि योगिक साइंस के माध्यम से अगर ये दोनों श्लोकों का अर्थ कर्म की प्रारंभ में जो है उनका किस तरीके से त्याग तो नहीं किया जा सकता है, मगर निवारण किया
निवारण कैसे हो। तो कर्मों का त्याग तो होता ही नहीं है, क्योंकि कर्म के बगैर किसी भी स्थिति में, ब्रह्मांड में ऐसी स्थिति है नहीं कि जहाँ पे कोई कर्म ना होता हो। तो इसलिए निवारण उसका यह है कर्म का, कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा है कि उसके अंदर में अपने स्वरूप की स्थिति है तो ठीक है, नहीं स्वरूप किसी से कम ये तो उसकी स्थिति ऐसी विवेक पुरुष होने के कारण बनी हुई है कि वो ऐसा उसे महसूस हो रहा है कि मेरा कोई अस्तित्व नहीं है। अगर ऐसा व्यक्ति महसूस कर रहा है कि मेरा कोई अस्तित्व नहीं है इस ब्रह्मांड में, तो वो गुणातीत ही की ही तरह है। और अगर ऐसा व्यक्ति कहीं कोई चल रहा है या ऐसी कोई परिस्थिति सामने आ जाती है जहाँ पे उसे कर्म नहीं करना पड़े, और वो कर्म को कर्तव्य समझ के, जो श्लोक कह रहा है कि कर्म को कर्तव्य समझ करके और कर्तव्य कर करके और फिर अपनी स्थिति में कि मेरा कोई अस्तित्व नहीं है यहाँ आ जाए, तो ये चीज बिल्कुल सामने आ जाएगी कि भाई वो गुणातीत है वो व्यक्ति। क्योंकि इसमें जो तीन गुण हैं, तीनों गुणों की जो है हमने बताया था पहले कि जो सबसे ऊपर जहाँ पे पारदर्शी चीज है वहाँ पर सतो गुण के नाम दिया गया, जहाँ पर जीव इस्टेब्लिश है और वो डूबता है और निकलता है, और जहाँ जिसमें डूबता है जो तरल है उसे रजोगुण का गुण दिया गया है। और जो तीन चीजें हैं उसके अंदर जीव है, तरल है और पारदर्शी चीज है, तो उसमें तीन चीजें हैं, तो तीन चीजें के तीन गुण हैं। तो जो जीव का गुण दिया गया है वो है तमोगुण, और तमोगुण को श्लोक में कहा गया है बिल्कुल अधोमुखी, और अधोमुखी ये कहा गया है कि जो बाहर की ब्रह्मांड के बाहर की या जीवा आत्मा के बाहर की या परमात्मा के बाहर की, इन तीनों की जो बाहर की एक आकार है वो एक डार्क वैसा जो है ना मटमैला, डार्क मटमैले की तरह बिल्कुल ब्लैक से थोड़ा सा डाउन में, वो उसी तरीके की है। तो उसे डार्कनेस की वजह से उसे कहा गया है कि वो अंधकार में है, वहाँ को दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसलिए जो अहंकार है उसको नाम दे दिया अंधकार, क्योंकि वो एक तो गहराई में दिखाई नहीं दे रहा, दूसरी उसका कलर ही डार्कनेस है, तो ब्राउन कलर का डार्क कलर है वो। तो अभी वो जो जीव का ये है दिया है, तो अहंकार जीव का कभी खत्म नहीं हो सकता, इसलिए नहीं खत्म कहा कि जीव की खुद की बाउंड्री वाल जो है बाहर का आकार चतुर्भुजाकार उसका अहंकार का ही तो है। और ये तरल जो है ये कभी नहीं खत्म हो सकता, इसलिए क्योंकि ये सारा का सारा रजोगुण पूरा तरल का तरल ही है, और वो कभी नहीं सतोगुण खत्म हो सकता क्योंकि वो पूरा का पूरा 50% वो निराकार है। तो ये तीनों गुण जो है इनके बैक में चला गया, गुणातीत हो गया। तो योगिक साइंस ये कहती है, मैंने एक बार पहले कहा था कि परमात्मा इस ब्रह्मांड के आगे की ओर से गिरता है और पीछे की ओर से निकलता है, इस तरीके से रनन करता है, मगर जब ये रुकता है कभी भी तो पीछे की तरफ से आकर के अपने चाल को पूरा करता फिर रुकता है। तो इसका मतलब है कि वो व्यक्ति जो गुण यहाँ थे उनके अतीत में चला गया, उसके पीछे चला गया, अब वो यहाँ आके रुकेगा, तो रुकेगा तो एज ए परमात्मा हो जाएगा। जो गुणातीत व्यक्ति तो इसके अंदर था, अब वो एनर्जी में बैठा हुआ है, इसलिए वो गुणातीत होकर के यहाँ आकर आए, वो परमात्मा एज ए परमात्मा की तरह हो गया वो। तो अब उसको ब्रह्मांड में जाने की जरूरत नहीं है, अब अपनी पावर ब्रह्मांड में भेजने की जरूरत है कि लो मैं दूसरे जीवों को चलाने की, ये चलाने के लिए मेरी पावर है। यह ये जो अदलाव बदलाव हो रहा है, तो ये प्राकृतिक में जो यहाँ बदलाव आप देखते हैं, तो ये बहुत इतने कल्प को कैसे बताया जा सके कि उसमें टाइमिंग क्या है कि कितने टाइमिंग के बाद में ऐसी स्थिति बनती है, तो ये एक बड़ा अजीब गणित है। ये ब्रह्मा दिन का एक, ब्रह्मा जी का एक दिन, तो ये इतने युग, वो तो कैलकुलेशन लगाई जा सकती, मगर ये कैलकुलेशन नहीं लगाई जा सकती कि कौन सा जीव
कब गुणातीत होगा और कब वहां जाएगा, क्योंकि वो सब चीजें एक जैसी हैं, अदलती बदलती रहती हैं। तो अदलने बदलने का मतलब यह है कि ये तीनों सिस्टम है, ये तीन सिस्टम हैं, ये तीन सिद्धांत हैं, ये तीन सिद्धांत को चलाने के लिए, इस जग एक जगत को चलाने के लिए जो दो सिद्धांत हैं, ये दो सिद्धांतों को बार बार अदलना बदलना पड़ता है, नहीं तो ये चल नहीं पाएगा। तो इसको चलाना भी है और इसमें कुछ नहीं बनाना है। बनने की तो पूरी जुगाड़ है, मगर बनके बनना कुछ नहीं है। बस ये चीज का भी ध्यान रखना है, बदलना भी है। तो इसलिए अगर मूल में संक्षेप में ये कह दिया जाए कि जी वो अबदल है तो ज्यादा सही रहेगा। तो इसलिए वो अबदल है, बदले नहीं, मगर ये जगत जो है बदलता है, इसलिए हम इसे काल्पनिक कहते हैं। मगर जहाँ जो जो जो, जो चीज काल्पनिक है वो भी उसके अंदर ही अंदर में है, इसलिए अंदर में जो काल्पनिक है वो बदल रही है। तो क्या अबदल वाले ये भी बदल रहे हैं? तो ये एक बात का विषय है। मगर इस वक्त तो यही है कि जो जो ऐसा व्यक्ति जो अपने विवेक से विवेचना करके और तीनों गुणों से, तीनों गुणों में रहते हुए तीनों गुणों के अतीत में जाए, ये एक बात है। और वो कर्मों को कर्तव्य समझ करके और सभी कर्मों को, सभी कर्तव्यों को करे और कर्तव्यों को करता हुआ किसी से ईर्ष्या नहीं, किसी से द्वेष नहीं, किसी से प्रेम नहीं, ऐसी स्थिति या किसी संभाव रहे, संभाव की एक कारण है संभाव में, कि संभाव कहने में बड़ा आसान लगता है कि संभाव है, मगर संभाव में रहना बड़ा अजीबो गरीब है, क्योंकि संभाव में वही व्यक्ति रह सकता है। एक जो उसमें कहा गया कि दीपक डेहरी राखिए रामचरितमानस में, कि घर के अंदर उजाला और आंगन में उजियारा रहे, तो बहुत डेहरी माने पतली, जो बहुत पतली जगह में है, पतली छोटी सी जगह में है, वही संभाव में रह सकता है। बाकी अगर गुणों में रहना है तो संभाव होना बड़ा मुश्किल है, मगर उसके लिए एक दूसरा रास्ता है कि वो व्यक्ति ज्यों का त्यों, अगर वो रजोगुण है तो रजोगुण की तरह, अगर वो सत्वगुण में सत्वगुण की तरह, अगर वो तमोगुण में तमोगुण की तरह। तो यहाँ वो गुणों की तरह है, मगर अगर आप ये संदेश दे रहे हैं कि वो संभाव रख, देखो दो दो चीजें हैं बड़ी बड़ी, और नेगेटिव और पॉजिटिव, और दोनों चीजों को डिवाइड करने वाली जो चीज है वो बहुत बारीक है, बहुत सूक्ष्म है। ये पहले तय कर लो कि जो सूक्ष्म चीज है जो दोनों को अलग करती है, उसमें बैठ करके दोनों को देखना, संभाव रहना, ये ज्यादा अच्छा रहेगा, या ये ज्यादा अच्छा रहेगा कि नेगेटिव में चले गए तो नेगेटिव जैसे और पॉजिटिव में चले गए तो पॉजिटिव जैसे, ना तो उससे कोई लेना ना इससे लेना, ना उनसे कोई राग ना उनसे कोई द्वेष, अपना तो सेंटर है। तो जो केंद्र स्थिति है वो स्वरूप है, वो स्वरूप पे स्थित रहो, बाकी सब कुछ एक तरीके से भूल जाओ। नेहा पटेल जो है वो इस तरीके के आपके पास उन्होंने फोन किया वहाँ से गुजरात से, वो वहाँ के मिनिस्ट्री में है, गुजरात में सर्विस करती हैं। वो कुछ मृत्यु के बाद सत्येंद्र से कुछ उसके बाद में पूछना चाहती थी, उस विषय पे भी हमने कोई चर्चा करनी थी, मगर इसमें गीता के श्लोक में चर्चा यहाँ चल रही है, इसलिए वो चर्चा को यहाँ थोड़ा ब्रेक दे दिया, नहीं किया गया। बाकी थोड़ा अनुभव से, थोड़ा मामूली थोड़ा कहीं अनुमान से कि जगत बहुत होते हैं, ऐसे ही ये सिस्टम विवेकी पुरुष जो है अपनी विवेचना से, जितनी आप विवेचना तेज रखेंगे, गति रखेंगे, विवेचना की गति है, छानबीन की गति रहते हैं, बुद्धि इतनी बारीक होगी, और बुद्धि जितनी बारीक होगी आपका मन उतना ही बारीक होगा, और मन तेज गति से चलेगा, और जितनी मन की तेज गति से चलेगा उतनी ही आपकी जो चित्त है, जिसमें चित्र हैं वो चित्र आपके रुक सकेंगे, क्योंकि जो गतिमान चीज होती है तो गतिमान चीज में जो चित्र छपता है वो दूसरे गतिमान चीज चित्रों को नहीं लेती। मन जब स्लो गति में चलता है तब हमारे चित्त को प्रभावित करता है, जब मन तेज गति में होता है तो वो चित्त एक छोड़ करके ना तेज गति में चला जाता,
उसे दूसरा चित्त नहीं आता, तो चित्त और उसके बाद अहंकार, ये कर्मों की ये स्टेप्स हैं कि बुद्धि से आपने विचार किया, आंखों ने देखा, कानों ने सुना, आपने हाथ उठाया, एक थप्पड़ मार दिया, ये आपके कर्म हैं। तो ये जो कर्म जिस तरीके के हैं, इनमें कई चीजें खत्म हो गई या कामा में चले गए, या बुद्धि कामा में चली गई, मन आपका कामा में चलेगा, आपके चित्त भी रुक गया, तो अहंकार तो रहेगा ही रहेगा। अहंकार एक ऐसी स्थिति है कि जहां पर जो दृष्टा है, दृष्टा ने एक शरीर को, जीव के एक शरीर का एक आकार को दृष्टा ने अपनी दृष्टि से देखा है, इसलिए ये शरीर दृष्टा का है। ये अहंकार जीव का है कि ये शरीर मेरा है, दृष्टा उसका सहयोगी है कि ये शरीर तुम्हारा है, ये उसका सहयोगी है। तो ये चीज जो है, ये यहाँ पे कर्मों की आधार की जो हमने गति बताई, ये कर्मों की आधार की इस तरीके से सिलसिलेवार हैं। तो इनमें कर्म की जो है गहराई में नहीं ज़्यादा जान करके मैं यही सोच रहा हूँ कि इस जो है यहीं पे रोक दिया जाए, क्योंकि बहुत गहरी बात कहें, हो सकता समझ ना आए। तो जो उनका प्रश्न था निहालिका पटेल जी का मृत्यु के बाद, उसको हम किसी दूसरे एपिसोड में ले लेंगे, नेक्स्ट टाइम उस प्रश्न पे ही चर्चा कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, होपफुली यू मस्ट हैव अंडरस्टूड एटलीस्ट टू सम एक्सटेंट द सिग्निफिकेंस ऑफ टू श्लोकास, श्लोक नंबर 24 एंड 25 ऑफ चैप्टर 14, एंड विच इज आई मीन टू माई माइंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट to understand the person who is called attributeless, what are the characteristics of that person. Okay, and Lord Krishna has very beautifully explained what are the characteristics of that person, the quality of equanimity, right? So this is very important quality, but this quality of equanimity or somehow is also to be understood very deeply. Okay, what does it actually mean, right? So in one episode we will also talk about this somehow, okay, separately, because this can be a little confusing, okay, for some person. But what actually it means, we'll be taking this subject later on. Enough for today. Thank you.